50,000 के टॉपिक पे आओ, मैंने बोला। तूने देखा क्या? अंदर अंदर अब ध्यान से सुनिए ऊर्जा जी, आपको इनसे 5,000 करोड़ लेने हैं बराबर। और आपके बच्चों ने जो रात को गंदे गंदे काम किए उसके लिए कंपनसेशन बच्चियों को 5,000 करोड़ देने हैं। तो पापा नौकरानियों के अकाउंट में डाल देंगे ना, तो समझो फिटूस हो गया, अपने आप दे देंगे ना, खत्म हो गई बात ना, है ना? Papa, sir, कौन बोला? all we know is we don't love your sons. We love them. बस अब एक नहीं दो शादियां होंगी। पहली नौकरानियों की शादी मेरे बेटों से, हाँ। और बटुक की बेटियों की शादी इन दिनों गरीबों से। नीचे नीचे